हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग। तो फ्रेंड्स, आज हमारे पास है एमआई का 6 है। इसमें एज फोल्डर डिस्टर्ब है, आप देख सकते हैं। ये इसका फोल्डर है जो कि खराब हो चुका है। डिस्प्ले बिल्कुल वर्क नहीं कर रहा है इसका। तो इसे हम चेंज करेंगे। तो वीडियो का एंड तक जरूर देखना। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना, ताकि आगे आने वाले अपडेट्स आपको इजीली अवेलेबल हो जाए। तो चलो देखते हैं होता कैसे। सबसे पहले तो हमें सिम ट्रे बाहर निकालनी है इसकी, उसके बाद हम इसे खोलेंगे। ओके। तो हमें इसकी बैटरी अलग करनी है पहले। ओके, बैटरी अलग करने के बाद में हम नॉर्मल इसका फोल्डर निकालेंगे।
ओके, फोल्डर हमने अलग कर लिया है। अब हम इसको अच्छे से पहले साफ सफाई करेंगे साइडों से, और उसके बाद हम इस पे नया फोल्डर सेट करेंगे। तो पहले इसकी साफ सफाई कर लेते हैं। ओके फ्रेंड्स, तो इसकी सफाई हमने कर दी है अच्छे से सारे साइडों से। अब हम इस पे पहले गम लगाएंगे और उसके बाद हम इसको फोल्डर सेट करेंगे। जो मैं ये फोल्डर इस पे सेट करने वाला हूँ, ये तो हमारा डैमेज था जिसे हमने रिप्लेस किया, और ये नया फोल्डर है जिसे मैंने चेक कर लिया है। अब इसे बस इस पे सेट करना है। ओके, तो सबसे पहले मैं इस पे गम लगा लेता हूँ। ओके फ्रेंड्स, तो नॉर्मली हमने इस पे गम लगा दिया है अच्छे से। अब हम इसे पैक करेंगे। तो पैक करने के लिए नॉर्मली हम इसे चिपकाएंगे अपने नए वाले फोल्डर को। ओके, इसकी साइड की फ्रेम थोड़ी टूटी हुई, तो इसको में हम बाद में गम भरेंगे अच्छे से। फिलहाल ये सेट हो चुका है, तो अब हम इसे एक बार पैक करते हैं। ओके, ओके, तो ये हो चुका है। अब हम इस पे थोड़ा रबर लगाते हैं ताकि अच्छे से चिपक जाए। ओके, तो इसका रबड़ हमने लगा दिया है इस पे अच्छे से। अब ये थोड़ी देर हम इसको छोड़ देंगे, करीब 15 से 20 मिनट करीब। उसके बाद हम इसकी साइड की पैकिंग जो है हल्की, वो थोड़ा कर देंगे क्योंकि फ्रेम टूटी हुई है इसकी। ओके, तो आई होप कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहे। तो गाइस, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।